खांसी गलत चीज नहीं है। खांसी अच्छी चीज है। आपको तकलीफ कम है उसका ध्यान रखिए, खांसी रोकने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि बलगम निकाल रहा है आपका शरीर। उसको थोड़ी गर्मी मिल जाएगी, प्रेशर अगर ठीक रहे, इकोसिस्टम आपके बॉडी का प्रेशर इकोसिस्टम ठीक रहे तो निकल जाएगा। अगर कम है तो कान पे असर आ रहा है, दोनों को कोरिलेट करो। दोनों को कोरिलेट करो। कॉक्लिया, कान के अंदर प्रेशर का सेंसिटिव ऑर्गन है कॉक्लिया। आपका प्रेशर ठीक नहीं है तो प्रेशर फ्लक्चुएशन की वजह से कॉक्लिया में फ्लक्चुएशन होगा, सुनने में प्रॉब्लम आएगा। प्रेशर इकोसिस्टम ठीक करना, इसका मतलब सीधा सीधा ये बनता है। कुंभक क्या है? प्रेशर इकोसिस्टम ठीक करने का तरीका। कैसे बनाओगे अपने शरीर में प्रेशर? सांस रोक के ही तो बनाओ।